के लिए एक नुस्खा बता रही हूँ। ये नुस्खा हमारे माता पिता हमें भी सिखाते थे। मैं 60 साल की औरत हूँ और ये नुस्खा आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। 1 चम्मच लो, उसमें चूना डालो और बर्तन कली करने वाला निशादर लेकर उसको पीस लो। पीस कर उसको चम्मच के ऊपर डालने से और सूंघने से आपका रेशा, खांसी, जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और इसके बाद आप 1 चम्मच बेसन लेकर और 1 चम्मच देसी घी को डालकर उसको अच्छी तरह भूनकर और उसमें गर्म पानी डालकर शीरा सा बनाकर पी लो। आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी और रेशा भी बाहर निकल जाएगा। धन्यवाद।